हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू अनदर फ्रेश वीडियो ऑफ गैजेट जंक्शन। यदि आप भी कीबोर्ड लेने का प्लान कर रहे हैं तो आपने नोटिस किया होगा अभी मार्केट में हमें दो टाइप के कीबोर्ड्स देखने के लिए मिलते हैं, मैकेनिकल और नॉर्मल कीबोर्ड। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है और हमारे लिए कौन सा बेस्ट रहेगा, इसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम लेट्स गेट इनटू इट। सो गाइस, जो मेजर डिफरेंस इन दोनों कीबोर्ड में आता है वो है इनकी वर्किंग स्टाइल में। बात करें मेम्ब्रेन कीबोर्ड के बारे में तो ये कीबोर्ड काफी पॉपुलर है। ये कीबोर्ड्स आपको ऑफिस, कैफेटेरिया से लेके ऑलमोस्ट हर शॉप पे देखने के लिए मिल जाते हैं। अब इन कीबोर्ड्स का पॉपुलर होने का रीजन इसका कॉस्ट प्राइस है। ये कीबोर्ड्स आप इजिली 400 to 500 प्राइस सेगमेंट के अंदर परचेज कर सकते हैं। अब कीबोर्ड का कॉस्ट इफेक्टिव होने का रीजन इसकी वर्किंग में। बेसिकली ये कीबोर्ड्स 3 लेयर में डिवाइड रहते हैं। आपको टॉप लेयर में कीज देखने के लिए मिलती है, सेकंड में मेम्ब्रेन और लास्ट में पीसीबी सर्किट मॉड्यूल। जब हम की को प्रेस करते हैं तब की रबर पैड मेम्ब्रेन से टच होती है एंड मेम्ब्रेन पीसीबी से टच होके कांटेक्ट क्रिएट करता है, जिससे कंप्यूटर नोट डाउन करता है कि ये की आपने प्रेस करी है। अब इन कीबोर्ड का रिस्पॉन्स इतना एक्यूरेट नहीं होता है। आपने भी ये नोटिस किया होगा, मेम्ब्रेन कीबोर्ड में फास्ट टाइपिंग के टाइम हमें की प्रेस करते ही कभी कभी कीज मिस आउट हो जाती है। इसका सबसे मेजर रीजन रहता है कीज का फीडबैक। रबर पैड होने की वजह से हमें इतना एक्यूरेट कीज का फीडबैक नहीं मिलता है। अब फीडबैक को इम्प्रोवाइज करने के लिए हमें मैकेनिकल कीबोर्ड्स देखने के लिए मिलते हैं। इन कीबोर्ड्स का फीडबैक और रिस्पॉन्स टाइम काफी अच्छा होता है। जब भी हम किसी की को प्रेस करते हैं तब हमें क्लिकी साउंड सुनने को मिलता है, जिससे वी कैन मेक श्योर कि हमने राइट टाइम पे की को प्रेस करा है। अब क्लिकी साउंड और एग्जैक्ट फीडबैक के लिए मैकेनिकल कीबोर्ड्स में स्प्रिंग, लैचेस और हुक का यूज किया जाता है, जिससे हमें हर की का एक्यूरेट फीडबैक मिल सके। अब मैकेनिकल कीबोर्ड का सबसे मेजर एडवांटेज रहता है कि हमें ये कंप्लीटली कस्टमाइजेबल मिल जाते हैं। हम स्विच से लेके कीज को इजीली रिप्लेस कर सकते हैं। अब मैकेनिकल कीबोर्ड में हमें रेड, ब्लू, ब्राउन जैसे डिफरेंट स्विचेस भी देखने के लिए मिलते हैं, जिनमें हमें डिफरेंट टाइप का रिस्पॉन्स और फीडबैक मिलता है। सो गाइज, अब बात करते हैं कंक्लूजन कि आपको कौन सा मैकेनिकल या मेम्ब्रेन कीबोर्ड प्रेफर करना चाहिए। यदि आपका वर्क ज्यादातर टाइपिंग से रिलेटेड है, जैसे आपका कंटेंट राइटिंग या कोडिंग, जिसमें एक स्मॉल मिस्टेक से भी आपका काफी ज्यादा टाइम कंज्यूम हो सकता है, ऐसे सिनेरियो में आपको मैकेनिकल कीबोर्ड कंसिडर करना चाहिए। यदि आपका वर्क जनरल पर्पस है तो आप मेम्ब्रेन कीबोर्ड को यूज कर सकते हैं। दीज आर सफिशिएंटली गुड इनफ फॉर डेली पर्पस। अब यदि आप मैकेनिकल कीबोर्ड लेने का प्लान कर रहे हैं तो कुछ चीजें आपको माइंड में रखना चाहिए। फर्स्ट थिंग, इसमें स्विचेस काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। मेक श्योर कि आप राइट स्विचेस को ट्राई करें। सेकेंड थिंग, कंपेयर टू नॉर्मल कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड्स का वेट ज्यादा हो सकता है। ये कीबोर्ड अराउंड 1 kg का है। सो ऐसे में मेक श्योर कि आप जो भी कीबोर्ड लें उसका वेट जरूर चेक करें। अब गाइस, आपने भी नोटिस करा होगा मैकेनिकल कीबोर्ड्स काफी एक्सपेंसिव जाते हैं कंपेयर टू नॉर्मल कीबोर्ड। सो कंसीडर देम एज अ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। ये कीबोर्ड्स इजीली आपको 2 to 4 years तक लास्ट कर जाते हैं। इनमें आपको की से लेके स्विच रिप्लेसमेंट तक मिल जाता है, जिससे यदि आपका कोई नियर फ्यूचर कोई की खराब भी होता है तो आप इसे इजीली रिप्लेस कर सकते हैं, कंपेयर टू नॉर्मल कीबोर्ड जहां हमारा सिंगल की खराब होने पे भी हमें कंप्लीट कीबोर्ड रिप्लेस करना पड़ता है। सो प्रीटी मच दैट्स इट गाइस फॉर दिस वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। स्टिल यदि आपको कोई मैकेनिकल या नॉर्मल कीबोर्ड से रिलेटेड डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। टेक रिलेटेड और कंटेंट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वन।